हर शहर की गली में पक्की सड़क बननी चाहिए, वो सपना उन्होंने पूरा किया। दूसरा उनका सपना था सर्व शिक्षा, सबको शिक्षा मिले, वो सपना अटल जी ने पूरा किया। दुर्भाग्य से तीसरा सपना बड़ा महत्वपूर्ण सपना था, जो इस राजस्थान के लिए एक वरदान साबित होता, वो था इस देश की नदियां जुड़नी चाहिए। देश की नदियां जुड़ जाती तो राजस्थान के हर खेत को पानी मिलता, हर हाथ को काम मिलता, नौजवान को रोजगार मिलता, बेरोजगारी खत्म होती, गांव में खुशहाली आती, किसान के घर में समृद्धि आती और इस राजस्थान एक खुशहाल प्रांत बनता। मैं तो ये चाहूँगा जो अटल जी का सपना जो अधूरा रह गया वो नरेंद्र भाई मोदी जी पूरा करेंगे, और उसमें मेरी भी थोड़ी बहुत आहुति जो हो सके उसका मैं पूरा प्रयास करूँगा। मुझे पता है इस राजस्थान में सबसे ज़्यादा पानी का संकट है। पहले तो पीने का पानी, और मैं तो कहूँ पीने का पानी भी मिले और हर खेत को पानी भी मिले, ये सपना पूरा करने का हम प्रयास करेंगे। अब कितना सफल होगा तो मैं तो ये कह सकता हूँ, ये सिद्ध पुरुष है नरेंद्र भाई मोदी जी, जो सबका साथ सबका विकास इस देश के लिए उन्होंने सब कुछ, आज घर परिवार उन्होंने छोड़ दिया है। 24 घंटे में 18 घंटा काम करते हैं, और वो व्यक्ति है जो इस देश को आगे बढ़ाएंगे। और जो और भी कई समस्या है इस अजमेर लोकसभा क्षेत्र में, जहाँ रेल लाइन नहीं है बिछी हुई, वो रेल लाइन भी बिछाएंगे। अजमेर स्मार्ट सिटी को अधूरा काम हो गया, उसको भी पूरा करेंगे। यहाँ एजुकेशन हो चाहे इंडस्ट्री हो, उनके बारे में जो अधूरे काम रह गए उनको भी पूरा करने की हम कोशिश करेंगे। हमारा जो विधायक था, पहले 2 बार किशनगढ़ विधायक से बागर चौधरी 2 बार विधायक रहा, साफ छवि वाले आदमी है और जनहित को साथ में लेके चलने वाले, हर जाति को साथ में लेके चलने वाले हैं। ऐसी बात नहीं है भाई कि कोई जाति में भेदभाव पड़ता है, ऐसा नहीं पड़ता है ये। और बहुत जैसे आगे सिक्का है मोदी, और उनको डबल फायदा मिल गया मोदी से, तो वो साफ छवि वाले आदमी बहुत बढ़िया काम करने वाले हैं। छत्तीस हुकुम के साथ मेरा नाम भवनलाल भादा, गाँव का गुंदा।